आपको एक बहुत स्पेशल चीज़ दिखाता हूँ मैं। इसे बोलते हैं पहाड़ी ककड़ी। ठीक है, पहाड़ी ककड़ी। आपने खीरे बहुत खाए होंगे। कभी अगर आप गढ़वाल आएँ, जब आप केदारनाथ आते हैं तो आपने हाईवे किनारे देखा होगा ऐसी ककड़ी रखी होती हैं। एक बार इसका ट्राई करिएगा, एक बार ज़रूर, मेरे कहने से, रिकमेंडेशन है मेरी। और आपको एक आइडिया हो जाएगा कि पहाड़ी ककड़ी जो होती है उसका टेस्ट कैसा है।